एबनॉर्मल ब्रेथ साउंड्स को एडवेंटिशियस ब्रेथ साउंड भी कहते हैं। हम डिस्कस करेंगे क्रैकल्स को, क्योंकि क्रैकल्स की अपनी अलग क्लासिफिकेशंस होती हैं। नंबर 1, फाइन क्रैकल्स, जिसमें हाई पिच होती है जो कि एंड ऑफ इंस्पिरेशन पर आपको सुनाई देती है। ये जो क्रैकल साउंड्स हैं वो ज्यादातर आपको एस्मा में, नमूनिया में या फिर हार्ट फेलियर के पेशेंट्स के साथ सुनाई देंगे। सेकेंड इज मीडियम क्रैकल्स। मीडियम क्रैकल में पिच जो होती है वो मीडियम लेवल की होती है, लेकिन साउंड आपको ड्यूरिंग इंस्पिरेशन सुनाई देती है। इसमें सेम कंडीशंस होती हैं, लेकिन कंडीशन के जो साइन एंड सिम्टम्स होते हैं वो काफी एक्सट्रीम होते हैं, कंडीशन बहुत ज्यादा वर्सन होती है। देन लास्ट इज क्वार्ट्स क्रैकल। इसमें आपको लो पिच मिलेगी और ये साउंड कब स्टार्ट होंगे? स्टार्ट ऑफ इंस्पिरेशन में। ये साउंड्स जो है वो नॉर्मली पल्मोनरी एडिमा या फिर पल्मोनरी फिब्रोसिस के टाइम पर आपको पेशेंट में सुनाई देंगे। टू गेट दिस काइंड ऑफ इन्फॉर्मेशन, सब्सक्राइब टू माई YouTube channel and please share as much as possible.